हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो गाइस यार, आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ एक उषा का इलेक्ट्रॉनिक आयरन अनबॉक्सिंग करके। गाइस ये गाइस उषा का एक इलेक्ट्रिक आयरन है और उषा के वेरिएंट में इलेक्ट्रिक इंडक्शन आता है, गीज़र आता है, ट्रिमर आता है और ओवन भी आता है। गाइस तो मेरे पास गाइस आयरन है, मैं आपको आयरन ही दिखाऊंगा। और ये इसे गाइस ख़रीदने में मेरा गाइस जेब खाली हो गया, क्योंकि गाइस मैं एक छोटा मोटा यूट्यूबर हूँ और आपको पता ही है मेरे नए चैनल में कोई भी सब्सक्राइबर नहीं है। तो गाइस यार, आप सब्सक्राइब कर दो ताकि मैं भी बड़ा यूट्यूबर बन सकूँ और इससे भी बड़ी बड़ी चीज़ आपको अनबॉक्सिंग करके दिखा सकूँ। तो वैसे यार, वीडियो अगर आपको थोड़ा भी हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को ज़रूर से प्रेस कर देना, क्योंकि मैं इसी टाइप की नॉलेजेबल वीडियोस लाता रहता हूँ गाइस। और गाइस इसका प्राइस देख लीजिए, 990 रुपये है। तो गाइस चलिए इसे खोलना शुरू करते हैं। तो इधर खोलने पे ही हमें मिल जाता है ये यहाँ पे आयरन, हमारा कुछ इंस्ट्रक्शन, यूज़र गाइड, इसे कैसे चलाना है। हमारे इंडिया में गाइस कोई भी इंस्ट्रक्शन नहीं पड़ता, तो इसे हटा दीजिए। आपको आयरन दिखा देते हैं गाइस। ये 3 पिन सॉकेट है, 6 एम्पियर का, 260 वोल्ट AC के। और यहाँ पे गाइस मोड देख सकते हैं, मोड गाइस देख सकते हैं, कॉटन है, एकदम मिनिमम है, और मैक्सिमम कॉटन, वूल, सिल्क, लाइलॉन, रायन है गाइस। नीचे भी गाइस उषा का ब्रांडिंग है। ये इसे अगर आप ख़रीदते हो तो आपका काफ़ी जो है घर में ही काम हो जाएगा, इस दुकान में प्रेस करने नहीं देना पड़ेगा। और गाइस वायर देख सकते हैं, काफ़ी हेवी क्वालिटी का है, पूरा नया है। तो गाइस आप इस तरीके से आयरन ले सकते हैं और अपना घर का काम कर सकते हैं, अपने घर के काम में इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो गाइस चलिए, आज के लिए बस इतना ही, और हम मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। गाइस हो जाती है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि मैं इसी टाइप की नॉलेजेबल वीडियोस लाता रहता हूँ। और गाइस मैंने अभी आपको टेस्ट करके नहीं दिखाया, क्योंकि गैस अगर मैं आपको टेस्ट करके दिखाऊंगा, गैस टेस्ट करने से नॉर्मली ये हीट होता है, कपड़ा वपड़ा में मारना होता है। अभी मेरे पास कपड़ा गैस नहीं है, कपड़ा बाहर सूख रहा है, मैं तो दोपहर के टाइम पे शूट कर रहा हूँ। और अगर मैंने कोई भी कपड़ा यहाँ पे लिया हो और मैंने किया तो घर वालों से बहुत पिटाई होगी। तो गाइस चलिए, आज के लिए बस इतना ही, हम मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि मैं इसी टाइप की नॉलेजेबल वीडियोस लाते रहता हूँ गाइस। जय हिंद, जय भारत।